हेलो दोस्तों, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल बेजुबान परिंदा। आज हम आपको जो कबूतर को खांसी हो जाती है उसके बारे में उसका इलाज बताएंगे। सिर्फ आपको ये इलाज 2 दिन करना है, आपका कबूतर बढ़िया हो जाएगा। फिर मैं दिखाता हूँ कौन से कबूतर को मेरे खांसी है। ये मेरा कबूतर है, गेरी पटिया बनेगी है आगे चल के, लेकिन इसे खांसी हो गई है। देख सकते हैं आप, ये खच खच कर रही है। इसे अब मैं जो काढ़ा बनाता हूँ वो काढ़ा बनाना आपको बताऊँगा कि उसमें क्या क्या मिलेगा और आपको कैसे देना है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको लेना है अदरक इतना सा, दालचीनी, 4 लौंग, काला नमक, अजवाइन आधी चम्मच और 10 काली इलायची के दाने और अदरक, और लेना है आपको लहसुन। ये चीज़ें लेनी है। मैं आपको बताता हूँ, इसका आपको एक पेस्ट बना लेना है। मैं अभी बना कर दिखाता हूँ। देखो दोस्तों, हमने ये पेस्ट बना लिया है। ये पेस्ट बनाकर हमने एक कंटेनर में रख लिया है। जिस भी कबूतर को खांसी होती है, खांसी जुकाम सांस लेने में तकलीफ, उसको दे देते हैं हम बना के। अब देखिए बनाना कैसे है ये भी मैं आपको बताता हूँ। पहले आपको पेस्ट बना लेना है जो मैंने चीज़ें बताई। देखिए दोस्तों, मैं एक कबूतर के लिए बना रहा हूँ। मैंने गर्म पानी ले करने रख दिया, उसमें मैंने ये मिक्सचर को डाल दिया है। अब इस मिक्सचर को हम पका लेंगे जब तक ये थोड़ा नहीं रह जाता। ये हमने इसमें डाल दिया है। अब आप देखते रहिए कि काढ़ा बनने के बाद मैं आपको वीडियो कंटिन्यू करता हूँ। जब आपका काढ़ा उफरने लगे तो आप इसमें इतना सा गुड़ डालें। इतना सा गुड़ डालना है आपको, ज़्यादा गुड़ नहीं डालना है। इसे पकाएं सही करके। आप देख सकते हैं हमारा ये काढ़ा बनकर तैयार हो गया। अब हम गैस बंद कर देते हैं। अब इसे ठंडा होने देंगे। इसे ठंडा होने दी। ठंडा होने के बाद फिर हम आपको कबूतरी को दे के भी दिखाएंगे। आपको काढ़े को एक कांच के बर्तन में कर लेना है और फिर इसे इस सिरिंज से भर लेते हैं 5 ml। 5 ml हमने इसके अंदर कर लिया है, लेकिन आप इससे पहले देख लें कि ये ठंडा है या नहीं है, जिससे हाथ नहीं जले। कबूतर को हमें पोटे में देना ही ऐसे नहीं है बिल्कुल। आप नीम गुनगुना कर सकते हैं, जिससे हम पी भी लेते हैं। ज़्यादा गर्म नहीं हो, ज़्यादा ठंडा नहीं हो, ठीक है। अब आपको दे के बताते हैं। आपको मैं देकर भी दिखाता हूँ। अब देखिए, हमको उधर को दे के दिखाते हैं। ये आपको चोट खोलनी है, हल्के हल्के करके उसको हमें दे देना। देख सकते हैं मैंने इसे एक काढ़ा पिला दिया है। आप इसका जो भी मेरे भाई नए हो मेरे चैनल पर, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें। और मेरे भाई ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए बीमारी से रिलेटेड या उड़ान से रिलेटेड तो हमें कमेंट कीजिए। हम आपको उस टॉपिक पर भी वीडियो अवश्य बनाएंगे।